तो व्यूअर्स, आज हम देखेंगे कि फीडर इंस्टॉल कैसे करता है। तो आप लोग देख लीजिएगा फीडर कैसे इंस्टॉल करते हैं, तो आप लोगों को आसानी होगा लगाने में। तो चलिए देखते हैं। तो पहले देख लीजिए, एक बाल्टी है और एक पाइप है जो फीडर की बीचों बीच लगता है, और नीचे एक थाली है जिसका हम लोग थाली बोलते हैं। इसके ऊपर फीड रहता है और ऊपर एक कैप है। ये जो कैप देख रहे हैं आप, ये कैप फीडर में खाने डालने के टाइम बहुत सुविधा आती है, इसलिए लगाना पड़ता है और लगाया जाता है। ठीक है, तो पहले हम लोग थाली को लगा लेते हैं। और ये नीचे वाला ये जो कैप है देख लीजिए, ब्लैक कलर का छोटा सा कैप, एक कैप रॉड के नीचे वाला हिस्से में लगाना चाहिए और उसके ऊपर थाली। तो हम जैसे लगा रहे हैं ऐसे ही लगाना, तो आप लोगों को आसानी होगा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो पहले हम लोग थाली को लगा लेते हैं इस तरह, फिर कैप को लगाते हैं। देख लीजिए हम लगा लिया। फिर ऊपर में बाल्टी अंदर डाल देना बीचों बीच। तो देख लीजिए दोस्तों, बाल्टी मैंने डाल दिया। इसके ऊपर वो जो कैप आप लोगों को पहले बताया था मैंने, तो कैप लगा लिया। ठीक है, तो देख लीजिए पूरा एकदम फिट हो गया। और फिट होगा इसके बाद आपको एक क्लिप लगेगा जो दिखा रहा हूँ आप लोगों को। ये देखो, ये क्लिप लगेगा। एक क्लिप लगा के फिर जो रस्सी है और रस्सी के ऊपर लटक देना, आप लोगों का एकदम काम कंप्लीट हो जाएगा। तो ऐसे ही फीडर लगाते हैं, देख लिया आप लोगों ने।